हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो देख सकते हैं आज का मौसम कितना बढ़िया है और काफ़ी हवा भी चल रहा है तेज़ और पानी भी पड़ रहा है, बर्फ़ भी गिर रहा है। तो आज काफ़ी सुहावना मौसम है। तो आज काफ़ी मस्ती का दिन है। देख सकते हैं पूरा पानी वानी पूरा तेज पड़ा, हवा भी चल रहा है कितना। और ये पूरा आज खाने पीने वाला मौसम है। तो मैं भी इंजॉय कर रहा हूँ, आप लोग भी इंजॉय करें, पूरे मस्ती में रहें। और आज लगता है पूरा मटन चिकन वाला मौसम है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और काफ़ी मौसम ठंडा भी हो जाता है क्योंकि गर्मी भी रहता है, तो थोड़ा सा अच्छा लगता है। काफ़ी अच्छा लग रहा है। हवाएँ काफ़ी तेज़ चल रही है, आकाश पूरा धुंधला हो गया है, एकदम काफ़ी तेज़ हवाएँ चल रही है, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे। तो चलिए ठीक है, एंजॉय करें।